राधे कृष्णा दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। तो दोस्तों, मैं आपके साथ ऐसी किचन टिप्स शेयर करने वाली हूँ जो आपके काम को आसान बनाएगा। आप कम समय में आसानी से खाना को स्वादिष्ट बना पाएंगे। तो चलिए देखते हैं टिप्स नंबर 1। आप राजमा या उड़द की दाल बनाएं तो उसे उबालते टाइम पानी में नमक नहीं डालें, क्योंकि ऐसा करने पर राजमा और उड़द दाल जल्दी नहीं पकेगा। तो आप नमक इसके पकने के बाद ही डालें। टिप्स नंबर 2, मेथी का उपयोग हमारे किचन में हमेशा होता रहता है और ऐसे में मेथी की कड़वाहट को दूर करने के लिए इसमें थोड़ा सा नमक डालकर कुछ देर के लिए रख दें। मेथी की कड़वाहट दूर हो जाएगी। टिप्स नंबर 3, जब आप रायता बनाएं तो सारी चीज़ों को डालते टाइम ही उसमें नमक नहीं डालें, क्योंकि ऐसा करने पर रायता खट्टा हो जाता है। इसलिए रायता को सर्व करते टाइम ही उसमें नमक डालें। अब टिप्स नंबर 4, दाल के चीले खाने में सभी को अच्छा लगता है और ये हेल्दी भी होता है। तो आप जब भी दाल के चीले बनाएं तो उसके घोल में थोड़ा सा चावल का आटा मिला दें। इससे दाल के चीले क्रिस्पी बनेगा और खाने में सभी को टेस्टी भी लगेगा। टिप्स नंबर 5, जब भी आप सब्जी बनाएं तो आप मसाले को कम आंच पर करके फ्राई करें। ऐसा करने पर मसाला जलेगा नहीं और मसाला अच्छे से फ्राई होगा तो सब्जी टेस्टी बनेगा। टिप्स नंबर 6, इडली को मुलायम बनाना है तो आप उसके बैटर में थोड़ा सा साबूदाना और पीसी हुई उड़द की दाल मिलाएं। इससे इडली मुलायम बनेगा। टिप्स नंबर 7, स्प्राउट्स को अधिक समय तक फ्रेश रखना है तो उसमें नींबू का रस मिलाकर फ्रीज में रख दें। इससे स्प्राउट्स ज़्यादा समय तक फ्रेश रहेगा। तो दोस्तों, अब देख लेते हैं टिप्स नंबर 8। बैगन को जब आप भूनने के लिए रखें तो पहले आप बैगन पर थोड़ा सा तेल लगा लें। ऐसा करने से बैगन का छिलका आसानी से उतर जाएगा। तो ये टिप्स बहुत ही अच्छा है। टिप्स नंबर 9, अगर आप पकौड़ा बनाने वाले हैं तो आप बेसन की जगह गेहूं का आटा ले सकते हैं। स्वाद में फ़र्क नहीं आएगा, पकौड़े क्रिस्पी बनेगा और साथ में पकौड़े खाने में टेस्टी भी लगेगा। टिप्स नंबर 10, जब भी आप कोई रेसिपी बनाएं तो आप पहले तेल को अच्छे से गर्म कर लें, फिर पैन में बनाएं ताकि पैन में चिपके नहीं और कोई भी रेसिपी अच्छे से बनकर तैयार हो। टिप्स नंबर 11, गर्मी के समय में ज़्यादा पानी पिए ताकि आप स्वस्थ रह सकें और ये ज़रूरी भी है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको यह सारी टिप्स अच्छी और उपयोगी लगी हो। यह सारे टिप्स का उपयोग करके आप किचन के काम को अच्छे से कर पाएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर क्लिक कर लीजिएगा ताकि मेरी सभी वीडियो आपको आसानी से मिलती रहेगी।